अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो के साथ मैं हूं रुखसार शहजाद। सबसे पहले शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तान के जग्राफियाई महलवकू ने इसे खित्ते का अव्वलीन तिजारती तवानाई और ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर बना दिया है। वज़ीर आज़म कहते हैं कतर एक काबिल एतमाद पार्टनर है। सियासत का भी एक वक्त होता है। मशीर दाखला बलोचिस्तान कहते हैं ये वक्त सैलाब मुतासरीन की दादरसी का है, मुश्किलात में घिरे लोगों के हौसले बुलंद करना होंगे। हालिया सैलाब के बायस बलोचिस्तान को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा है। फरा अजीम शाह कहती हैं हुकूमत बलोचिस्तान तन्हा इन तबाहकारियों का मुकाबला नहीं कर सकती, लोगों की दोबारा बहाली एक बड़ा चैलेंज होगा। पीटीआई ने इमरान खान की लाइव कवरेज पर पाबंदी को चैलेंज कर दिया। दरख्वास्त गुजार अली जैदी ने वजारत इत्तला तो नशरिया चेयरमैन पैमरा और पीबीए को फरीक बनाया है। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा होंगी मगर इस ब्रेक के बाद। लॉन्ड्री इज नो लॉन्गर अ हैसल। Just toss an eco-fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. Greenish hand sanitizer, na oily, na sticky, na badboo aur mukammal absorption. Aur haath narm, mulayim aur saaf. Aaj hi apni kareebi pharmacy se khareedein ya hamari website par order karein. www.greenish.com. Ghar mein sabki healthy life ke liye. مزید معلومات کے لیے وزٹ کریں اپنی قریبی فارمیسی یا ہماری ویب سائٹ www.greenish.com. ہیڈ لائنز آپ نے جانی اور اب خبریں تفصیل کے ساتھ۔ وزیراعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ پاکستان اور قطر کے مابین باہمی احترام، اعتماد اور حمایت پر مبنی تعلقات ہیں۔ قطر کے سرمایہ کاروں کو حکومت مکمل تعاون فراہم کرے گی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف نے پاکستان اور قطر کے درمیان باہمی احترام، اعتماد اور حمایت پر مبنی تعلقات کی خصوصی نوعیت اجاگر کرتے ہوئے قطری سرمایہ کاروں کو پاکستان میں قدم بڑھانے کے لیے اپنی حکومت کی جانب سے مکمل تعاون کی یقین دہانی کرائی ہے۔ دوحا میں سرمایہ کاری گول میز 2022 کے موقع پر وزیراعظم نے پاکستان اور قطر کے درمیان باہمی احترام، اعتماد اور حمایت پر مبنی تعلقات کی خصوصی نوعیت پر روشنی ڈالی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ایندھن سمیت درآمدات کو کم کرنے کا واحد راستہ صنعتی پیداوار میں اضافہ اور قابل تجدید توانائیوں کو بروئے کار لاتے ہوئے ملک کی برآمدات کو بڑھانا ہے۔ پاکستان نے خاص طور پر قطری سرمایہ کاروں کو فوری منافع کے لیے پن بجلی کی پیداوار میں سرمایہ کاری سے فائدہ اٹھانے کے لیے غیر ملکی سرمایہ کاری کی پیشکش کی ہے۔ افغانستان میں ثالثی کے کردار پر قطر کی تعریف کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ قطر نے نہ صرف افغانستان بلکہ خطے میں امن اور ہم آہنگی کو فروغ دینے کے لیے اپنا کردار ادا کیا ہے۔ بعد ازاں وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے قطری ہم منصب شیخ خالد بن خلیفہ بن عبدالعزیز السانی سے ملاقات کی۔ ملاقات میں دو طرفہ تعلقات سمیت باہمی دلچسپی، علاقائی اور بین الاقوامی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ دونوں ممالک کے درمیان روابط میں بڑھتی ہوئی رفتار پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے دونوں رہنماؤں نے دو طرفہ تعاون، خاص طور پر تجارت اور سرمایہ کاری کے شعبوں میں تعاون کو مزید بڑھانے کے عزم کا ادا کیا۔
वज़ीर-ए-आला बलूचिस्तान के मुशीर बराए दाखला मीर ज़ियाउल्लाह लांगू ने कहा कि करकसा डैम पर तमाम तर इंतजाम को यकीनी बनाया जा रहा है। मुश्किल की इस घड़ी में अपने लोगों को किसी भी कीमत पर तन्हा नहीं छोड़ेंगे। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं। वज़ीर-ए-आला बलूचिस्तान के मुशीर बराए दाखला मीर ज़ियाउल्लाह लांगू ने खरकसर डैम का दौरा किया और इलाका मकीनों के मसाइल सुने। इस मौके पर ज़राए बलाग-ए-आमा के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए मीर ज़ियाउल्लाह लांगू का कहना था कि हुकूमत बलूचिस्तान की वाज़े हिदायत है कि जहाँ भी सैलाब मुतासरीन को मदद दरकार हो वहाँ तमाम मुतालिका अमला और अफसरान फौरी तौर पर पहुँचे। सैलाब मुतासरीन को सहूलियात फराहम करने के लिए इंतजामिया और अफसरान तमाम तर कोशिशें बरोए कार ला रहे हैं। उन्होंने कहा कि सियासत का भी एक वक्त होता है, लेकिन ये वक्त मुश्किलात में घिरे लोगों के हौसले को बुलंद करने का है। मैं भी तमाम तर मसरूफियात को तर्क करके मुतासरीन के पास पहुँचा हूँ। सूबाई मुशीर दाखिला का ये भी कहना था कि खदशे का इजहार किया गया था कि खुदा न ख्वास्ता खरकसा पुल टूटने वाला है, जिसके बाद हमने फौरी उस डैम का दौरा किया। डैम आबादी के लिए बनाया जाता है, इससे आबादी को फायदा होता है। अगर खुदा न ख्वास्ता कोई खतरा हुआ तो तमाम मशीनरीज यहाँ पर मौजूद हैं। मुतालिका इदारों और अफसरान को तमाम तर इकदामात फौरी उठाने की हिदायत दी गई है। इस सूबाई हुकूमत की यही पॉलिसी रही है कि जहाँ हमारे लोगों के घर माल महफूज सैलाब की वजह से मुतासर हो रहे हैं, तो उधर फौरन जिस लेवल का ऑफिसर हो, मिनिस्टर हो, फौरन अपने लोगों के पास उनको पहुँच जाना चाहिए। तो आपने देखा कि हमारे PDM ने जहाँ भी जिस ऑफिसर को जिस DC ने जिस किस्म की डिमांड भेजी वो पूरी की। तर्जुमान हुकूमत बलोचिस्तान फराजीम शाह ने कहा है कि हुकूमत बलोचिस्तान अपने महदूद वसाइल के मुताबिक सैलाब मुतासरीन की हर मुमकिन मदद कर रही है, लिहाजा आलमी इदारे और डोनर्स बलोचिस्तान के लोगों की मदद को आगे आएँ। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। तर्जमान हुकूमत बलोचिस्तान फराह अजीम शाह की सरबराही में हुकूमत बलोचिस्तान की जानिब से वफाकी दारुलहुकूमत इस्लामाबाद में बलोचिस्तान के सैलाब मुतासरीन की मदद और बहाली के हवाले से डोनर्स कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। इस कॉन्फ्रेंस में अक्वामे मुत्तहदा की तमाम एजेंसियों के कंट्री डायरेक्टर्स, सिफारतखानों के नुमाइंदों, बैनुल अक्वामी डोनर एजेंसियों, INGOs और मुतालिका हुकूमती नुमाइंदों ने शिरकत की। कॉन्फ्रेंस के शिरकत से खिताब करते हुए तर्जुमान हुकूमत बलूचिस्तान फराह अजीम शाह ने कहा कि हालिया सैलाब के बाइस बलूचिस्तान को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचा है, लिहाजा बलूचिस्तान में हंगामी बुनियादों पर मदद की अशद जरूरत है। सूबे में सैलाब की वजह से गैर मामूली हालात का सामना है। उन्होंने मजीद कहा कि बारिशों और सैलाब से सूबे के ज्यादातर अजला शदीद मुतासिर हुए हैं, जहां 216 जानें सैलाब की नज़र हो चुकी हैं। सूबे में इंसानी जानों के साथ साथ इमलाक, इंफ्रास्ट्रक्चर, शाहराहों और पुलों को शदीद नुकसान पहुंचा है। इस सूरत हाल में सैलाब की वजह से लाखों लोगों को खुराक और पानी के हवाले से मुश्किलात का सामना है। फराह अजीम शाह ने कहा कि सूबे में रेस्क्यू और रिलीफ सरगर्मियों के बाद लोगों की दोबारा बहाली एक बड़ा चैलेंज होगा। कॉन्फ्रेंस के अख्तिताम पर तर्जुमान हुकूमत बलोचिस्तान फराह अजीम शाह ने मौजूदा सैलाबी सूरत हाल में बलोचिस्तान में तमाम स्टेक होल्डर्स के जारी इकदामात को सराहा गया और उनका शुक्रिया भी अदा किया। PTI रहनुमा अली जैदी की जानिब से सिंध हाई कोर्ट में दायर करदा दरख्वास्त में मौकफ इख्तियार किया गया कि लाइव कवरेज आज़ादी इजहार राय पर पाबंदी के मुतरातिफ है, 20 अगस्त के पैमरा के नोटिफिकेशन को गैर कानूनी करार दिया जाए। इस हवाले से मजीद जानते हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लाइव कवरेज पर पाबंदी को अदालत में चैलेंज कर दिया गया। PTI के रहनुमा अली जैदी ने इमरान खान की लाइव कवरेज पर पाबंदी के खिलाफ आईनी दरख्वास्त सिंध हाई कोर्ट में दायर कर दी। अली जैदी की आईनी दरख्वास्त उमर सुमरो एडवोकेट के तवसुत से दायर की गई। सिंध हाई कोर्ट में दायर करदा दरख्वास्त में मौकफ इख्तियार किया गया कि लाइव कवरेज आज़ादी इजहार राय पर पाबंदी के मुतरादिफ है और 20 अगस्त पैमरा के नोटिफिकेशन को गैर कानूनी करार दिया जाए। दरख्वास्त में वजारत इत्तला नशरियात चेयरमैन पैमरा और PBA फरीक को फरीक बनाया गया है। बाद अज़ां ज़राए बलाग़-ए-आमा के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए अली जैदी का कहना था कि मैं अगर आपके सामने रखूँ कि जरदारी ने किस किस तरह की घटिया जबान इस्तेमाल की है, उस पर तो पैमरा ने नहीं लगाया। मरियम खुद किस तरह की बातें करती आई है, करती रहती है, ट्रक के ऊपर खड़े हो गए पूरे पाकिस्तान में जजेस के खिलाफ और जर्नलों के खिलाफ। वो तो ये तक कहती है कि जी हमारे पास वीडियोज हैं इनकी, आला अदलिया के जजेस के ऊपर कहती है मेरे पास वीडियोज हैं।
तो किसी जज ने तो उसको आज तक कंटेंप्ट में नहीं बुलाया। और फजलुर रहमान किस तरह की घटिया जबान इस्तेमाल करता रहा है, उसको तो नहीं बुला रहे आप। तो अगर कोई शख्स खड़ा होकर ये कहे कि जनाब मैं आपको अदालत में मैं रुजू करूँगा आपके इस रवैये पे, उसके ऊपर आपने पैमरा का नोटिस इशू कर दिया। टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैग टीवी। सब्सक्राइब टैग टीवी यूट्यूब चैनल एंड प्रेस द नोटिफिकेशन बटन।